हाय दोस्तों, आज हम चिली पराठा बनाने जा रहे हैं। आप देखिए उसके लिए क्या क्या चाहिए। ऐसे लंबे कटे हुए आलू, ये टोमेटो सॉस है, ये होममेड चिली सॉस है, सोया सॉस चाहिए हमें और वाइट विनेगर चाहिए हमें। देखिए आप, ये विनेगर है, ये टॉप्स का है, आप कोई सी कंपनी का भी ले सकते हैं। ये ऑल पर्पस फ्लावर है, आप कॉर्न स्टार्च ले लें, राइस फ्लावर ले लें। ये शिमला मिर्च, प्याज, आप देखिए एक और बार देख लें। अब हम इसमें अपना ऑल पर्पस फ्लावर डालेंगे। मैं 3 और 4 टेबलस्पून डाल रही हूँ। टेस्ट टू सॉल्ट, मैं यहाँ 1.5 टीस्पून सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। मैंने अपने आलू मैदा में कोट कर लिए हैं। अब मैं उसे फ्राई भी कर रही हूँ। आप देखिए, आप धीरे धीरे करके डालें। आपको इसे हिला हिला के चेक करना है। यू मेक श्योर कि ये मतलब ज़्यादा जल ना जाए या ज़्यादा कुक ना हो जाए, नहीं तो एक क्रंची बना नहीं आएगा इनमें। आप देखिए मेरे आलू करीब हो चुके हैं। आप देखिए हो चुके हैं मेरे। मैंने इस पेस्ट बनाया है एक ऑल पर्पस फ्लावर का और पानी का। अब देखिए मैंने इसमें ऑयल निकाल लिया है, थोड़ा सा रखा है। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। मैंने इसमें अपनी शिमला मिर्च भी ऐड कर ली है। मैं इसमें टोमेटो सॉस डाल रही हूँ। ये चिली सॉस भी डाल दी है मैंने। मैं सोया सॉस ऐड कर रही हूँ 1 टेबलस्पून, 1 टेबलस्पून विनेगर। मैं इसमें कोई चिली फ्लेक्स, रेड चिली पाउडर ऐसा कुछ नहीं डाल रही हूँ, क्योंकि चिली सॉस है मेरी, उसे ही मैं यूज़ कर रही हूँ। मैंने अपना वो ऑल पर्पस फ्लावर वाला पेस्ट भी ऐड कर लिया है।